नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स ने बुधवार को ताजमहल में पहली बार मॉक ड्रिल की। आपात स्थिति यानी आग लगने या बिजली गिरने में पर्यटकों को बचाने व आहत पर्यटकों को स्मारक से सुरक्षित बाहर निकालने का सुरक्षा एजेंसियों व प्रशासनिक टीम के साथ संयुक्त अभ्यास किया गया। इस दौरान पर्यटक ताजमहल को छोड़कर मॉक ड्रिल देखते रहे। एनडीआरएफ की टीम, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, सिविल डिफेंस और पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बुधवार दोपहर करीब 2 बजे ताजमहल पहुंची। वहां पहुंचते ही उन्होंने अभ्यास शुरू कर दिया। रॉयल गेट के दाईं तरफ मॉक ड्रिल की गई। यहां बने दालान से नीचे उद्यान तक रस्सी बांधी गई। उसकी मदद से आपात स्थिति में लटककर सुरक्षित बचकर निकलने, रस्सी से बांधकर स्ट्रेचर पर लिटाकर घायल लोगों को निकालने, स्ट्रेचर पर लोगों को लेकर जाने का अभ्यास किया गया। ताजमहल में यह नजारा देखकर पर्यटक चौंक गए थे। अधिकारियों ने जब उन्हें मॉक ड्रिल की जानकारी दी तब उन्होंने राहत की सांस ली। इसके बाद पर्यटक ताजमहल को छोड़कर मॉक ड्रिल देखने लगे। करीब 1.5 घंटे तक स्मारक से पर्यटकों को सुरक्षित बचाकर बाहर निकालने की मॉक ड्रिल हुई। एनडीआरएफ के जवानों की फुर्ती, तकनीकी और उनके उपकरणों को देखकर लोग चकित नजर आए। विश्व स्तरीय चिकित्सा सुविधाओं से युक्त जेपी डायग्नोस्टिक्स रेडियोलॉजी एंड पैथोलॉजी सेंटर, मथुरा का पहला कंप्लीट रेडियोलॉजी एंड पैथोलॉजी डायग्नोस्टिक फैसिलिटी से सुसज्जित। डॉक्टर दीपक अग्रवाल एंड डॉक्टर निधि अग्रवाल, JSR टावर, गोवर्धन क्रॉसिंग, NH 90, मथुरा।